भक्त पूजे शीश नवाए, ऋषिकेश में जिनका मंदिर अति भव है रहा दिखाए, दरवाजे पे नंदी खड़ा है। निस दिन पहरा रहा लगाए, जटा में गंगा मां लहराए। कल कल करती बहती जाए गंगा की पावन धारा में, जो स्नान करे तर जाए, मस्तक पे चंद्रमा विराजे। जो कि शीतलता बरसाए, नीलकंठ के 3 नेत्र हैं। तीज में सैकड़ों सूर्य समाए, तीज नेत्र यदि खोल दिए तो जिसमें तीनों लोक समाए, कानों में बिच्छू के कुंडल। नीलकंठ लिए लटकाए, शिव के गले का रंग है नीला। नीलकंठ है नाम कहा, गले बासुकी नाग विराजे। नागों का राजा कहलाए, भस्म लपेटे सभी अंग में। रूप चतुर्भुज रहा दिखाए, त्रिशूल डमरू हाथ विराजे। कर में कमंडल लिए उठाए, चौथा कर बर मुद्राधारी। भक्तों पे आशीष बरसाए, वस्त्र खाल बाघंबर शोभे। ऋषिकेश में धूनि रमाए, शीश गंगा अर्धंग उमा है। सभी दूत हैं जिनके, देवों के देव महादेव कहा, देव संग दानव भी पूजे। सभी कहते ओम नमः शिवाय, देवता और दानव के बीच में युद्ध निरंतर होता जाए। छोटी सी भी बात पे दोनों आपस में जाते टकरा, युद्ध बड़ा भयंकर होता। दोनों ही युद्ध में मारे जाए, बहुत ही काफी सेना मरती। सोचिए इसके लिए उपाय, यदि कहीं अमृत मिल जाए। दोनों ही ना मरने पाए, शिव शंभू के पास में दोनों। देवता संग राक्षस भी आए, अपनी बथा सुनाए उनसे। झुका युद्ध में मरते बहुत ही सैनिक। भोले जी करो कोई उपाय, जिससे हम दोनों मर ना पाए। युद्ध से क्षति न होने पाए, देवता संग असुरों की बातें सुन के भोले जी मुस्काए। बोले क्यों तुम दोनों लड़ते, अपनी सीमा लो बनवा, एक दूसरे में कोई न जाए। कभी युद्ध ना होने पाए, सुनकर शंकर जी की बातें विष्णु जी बोले मुस्कान, युद्ध तो ये होता ही रहेगा। कोई इसको रोक न पाए, कोई भी ना मरने पाए। शंभू कीजिए कोई उपाय, सुरासुरों की बातें सुन के। को सुन लो ध्यान लगाए, अमृत मिले समुद्र के तल में। जिसको कोई खोज न पाए, समुद्र का जब करोगे मंथन, तभी वो अमृत बाहर आए। जो भी अमृत को पिएगा, जीवन उसका अमर हो जाए। समुद्र मंथन की तैयारी देव असुर दोनों करने
विशाल समुंदर है ये, किसकी हम मथनी बनाए, देवता दानव दोनों मिलके सोच रहे थे यही उपाय, मंदराचल को मथनी बनाओ, दूजा नहीं है कोई उपाय, मंदराचल तो बहुत बड़ा है। मंदराचल तो बहुत बड़ा है, कौन जो उसको टांग के लाए, बीच समुंदर में फिर रख के मंदराचल को मथनी बनाए, बढ़ गई चिंता दोनों दल की, कौन जाके मंदराचल लाए, आन खड़ी है बड़ी समस्या, कोई ना तैयार हो पाए, इसी बीच में गरुड़ जी बोले, श्री हरि जी की सवारी कहाँ, मैं लाऊंगा मंदराचल को, मुझको कोई रोक न पाए, मंदराचल की बात ही क्या है, सारे पर्वत को दूला, मेरे स्वामी विष्णु यदि बोले, पल में दूं मैं प्रलय मचाए, विष्णु जी आदेश दिए हैं, गरुड़ जी बोले हैं मुस्कान, जाओ मंदराचल को लाओ। विशाल किए हैं धारण, काल भी देखे तो डर जाए, उड़ के चले हैं नील गगन में, श्री विष्णु का ध्यान लगाए, राह में जो भी गरुड़ के आए, टकरा करके चूर हो जाए, बड़े विशाल पंख थे उनके, तेज गति से उड़ते जाए, मीनाक पर्वत रोका रास्ता, हिमालय का पुत्र कहा, बहुत ही बलशाली पर्वत था, बोला गरुड़ से क्रोध में आए, कहाँ जा रहे हो तुम बोलो, नष्ट प्रकृति को करता जाए, कितने ही वृक्ष उखाड़ के फेंके, पर्वत को दिए धूल मिलाए, अब आगे नहीं जा सकते तुम। गुस्से में मैं नाक को देखे, श्री गरुड़ रहे समझा, श्री हरि ने आदेश दिया है, मंदराचल पे मुझे बैठाए, मंदराचल को ले जाऊंगा, मुझको कोई रोक न पाए, मैं नक सुना गरुड़ की बातें, गुस्सा उसका शांत हुआ, बोला जब हरि का आदेश है, इसको टाल में सकता ना है, गरुड़ तुम शीघ्र ही जाओ, मेरी चूक क्षमा हो जाए, मैं भी श्री हरि का भक्त हूँ, मैं नक बोले हैं मुस्कान, राह छोड़ दिए हैं गरुड़ का, गरुड़ जी मंदराचल पे आए, गरुड़ जी बैठे मंदराचल पे, जी बैठे मंदराचल पे, भार न मंदराचल सह पाए, डगमग डगमग लगा डोलने, चोच में लिए गरुड़ उठा, चले उठा के मंदराचल को, नील गगन में उड़ते जाए, सुरासुरों के पास में आए, गरुड़ जी मंदराचल को ला, देवता दानव दोनों ही खुश थे, शिव जी देख रहे मुस्कान, पड़ी फिर एक समस्या, ए मंदराचल कहाँ रखा, इसका भार अब कौन सहेगा, बीच समुंदर तल में जा, किसके ऊपर रखा जाएगा, जो तैयार हो सामने आ, देख के ऐसी विकट समस्या, श्री हरि विष्णु रहे मुस्कान,
कच्छप रूप किए हैं धारण। कच्छप रूप किए हैं धारण, हरि समुद्र के तल में आए कच्छप का अवतार हुआ है। देवता दानव गए हर्षाए कच्छप जी के पीठ के ऊपर। मंदराचल है गया रखा, कौन बने मथनी की रस्सी, जिससे कि मंथन हो पाए सभी एक दूसरे को देखे। देख के भोले जी मुस्काए, बासुकी नाग को शिव जी उतारे। जो कि गले का हार कहा उसको लपेटे मंदराचल में, उसको मूर्छित किए हजार, जिससे कि बासुकी नाग को मंथन में ना कष्ट हो पाए। पूछ की तरफ देवता पकड़े, असुर मुंह के तरफ में आए, शुरू हुआ है समुद्र का मंथन। शुरू हुआ है समुद्र का मंथन, लगातार ही मथते जाए, बरसों से मथ रहे समुद्र को, कुछ भी हासिल ना हो पाए, लगातार मथते जाते हैं। 14 रतन निकल कर आए, जिसमें कालकूट विष निकला, साथ में अमृत गया है, विष पिए उसे मिलेगा अमृत। देवता दिए हैं शर्त लगाए, कालकूट विष अति भयंकर, जो पिए बचने ना पाए, जैसे ही वो विष निकला है। जीव जंतु सभी रहे चिल्लाए, विष हवा में घुल रहा है। हवा के जो संपर्क में आए, विष का उस पर असर हो जाता, वो प्राणी बचने ना पाए, हाहाकार मचा तीनों लोक में। हाहाकार मचा तीनों लोक में, इस विष से अब कौन बचा, धरती के प्राणी मरने लगे हैं, पेड़ पौधे भी रहे मुरझाए, कौन पिए विष अति भयंकर। गई समस्या सामने आए, अमृत को तैयार सभी थे, विष पीने कोई ना आए, भीषण समस्या खड़ी हुई है। देवता असुर सभी घबराए, एक एक करके मरने लगे हैं, सूझ रहा ना कोई उपाय, देख के सबकी परेशानी को शिव शंकर प्रभु सामने आए, कालकूट विष उठा लिए हैं। नंदी देख गया घबराए, कौन रोकेगा मेरे प्रभु को, मन में सोच रहा है उपाय, यदि विष प्रभु पी जाएंगे। यदि विष प्रभु पी जाएंगे, मेरे प्रभु जी बच ना पाए, बड़ा ही घातक असर है इसका। काल भी पिए तो मर जाए, मेरा कहना न माने शिव जी, हम कैसे अब जान बचाए। नंदी तेज से दौड़ लगाया, नंदी गया कैलाश पे आए, माता पार्वती से बोला, माता सुनिए ध्यान लगाए, कालकूट प्रभु शिव शंकर अपने हाथ में लिए उठा, यथा शीघ्र मेरे साथ में चलिए, विष पी ले तो बच नहीं पाए। पार्वती माँ किसी तरह से रोकिए शिव शंभू को जाए, पार्वती ने बात सुनी तो मन ही मन में रही घबराए, बैठ गई है माँ नंदी पे। जी के
शिव शंभु ना बचने पाए, सूरासुर दोनों भय के मारे। देख के दृश्य रहे थर्रा, आँख लाल है पार्वती की। आंखें आग उगलती जाए, कंठ पे विश्व को रोकी माता। अपने पति को लिया बचा, नीला पड़ा है कंठ शिव का। नीला पड़ा है कंठ शिव का, विष रहा था असर दिखा। नीलकंठ पड़ा नाम शिव का। नीलकंठ महादेव कहा, विश्व प्रभाव छोड़ रहा है अपना। तन में गर्मी दिया बना, अति भयंकर विष की गर्मी। शिव से सहन न होने पाए, कैसे शांत हो शिव की गर्मी। सोच रहे थे सभी उपाय, सावन में विष पान किए शिव। सारे जग को लिए बचाए, फूट पड़ी गंगा की धारा। शिव के तन पे बहती जाए, शिव की गर्मी शांत करन को। देवता लोग बेलपत्र चढ़ाए, जिसका गुण शीतल होता है। उसे देवता रहे चढ़ा, शीतल चंदा भी आए हैं। शीतल चंदा भी आए हैं, शिव मस्तक पे लिए लगाए। फिर भी गर्मी न शांत हो पाए। गंगा जल कोई दूध चढ़ाए, पार्वती का हाल न पूछो। पार्वती माँ गई घबराए, बेचैनी में शिव शंकर जी। नंदी आंसू रहा बहा, सारे देवता चिंतित हो गए। मेघ रहा बारिश बरसाए, गंगा जल ले सभी देवता। शिव के ऊपर रहे चढ़ा, बैद्यनाथ जो खुद कहलाते। उनकी दबाव कौन कराए, चढ़ा रहे सभी भांग धतूरा। शायद शिव जी ठीक हो जाए, सावन में विष और है चढ़ता। विष पी ले वो बच नहीं पाए, विष बढ़ाने वाला महीना। विष को बढ़ाने वाला महीना, सावन मास को बोला जाए। विष्णु जी संग लक्ष्मी आई, देख के दृश्य गए घबरा। अग्नि बाण गले पे मारे, शिव के विष को दिए जला। दूर हुई शिव की बेचैनी, सिर हरि देख रहे मुस्कान। खतरे से बाहर हुए शिव जी, देवदानव सारे हर साल किए स्थापित शिवलिंग को। सूर्य असुर दोनों पूजने आए, पार्वती संग में शिव शंकर। शिवलिंग में है गए समान, नीलकंठेश्वर धाम बना है। जिसकी शोभा न बरनी जाए, मणिकूट पर्वत पे यहाँ शिव जी। नगरी शीतल दिए बना, यहाँ पे शिव ने विष को पिया था। यहाँ पे शिव ने विष को पिया था, महिमा शिव की न वर्णी जाए। बड़ा ही सुंदर यहाँ पे झरना, जिसमें सारे भक्त नहा। जिसको भी शत्रु का भय है, नीलकंठ के पास में जाए। शत्रु के भय से मुक्ति दिलाते। बोलो ओम नमो नीलकंठाय, पावन मंत्र है नीलकंठ का। जो भी मंत्र को जपता जाए, शत्रु खुद ही नष्ट हो जाते। कृपा नीलकंठ की पाए, जंतर मंतर असर न करता। नीलकंठ देते हैं मिटा, तंत्र मंत्र से रक्षा करते। भक्तों पे होते हैं सहाय, मंदिर में ही एक वृक्ष है। जो कि पंच पड़ी कह
जिसे लोग ले जाते घर में, जिससे मन्नत पुण्य हो जाए, पुण्य होते मन्नत फिर आते। यहाँ भक्त त्रिशूल चढ़ाए, सबकी मन्नत पूरी होती। नीलकंठ होते हैं सहाय, जिसके असर से मुक्त हुए शिव, तब सारे देव गए हर साय। नीलकंठ खुद ही शिवलिंग को यहाँ पे स्थापित करवाए, अति प्राचीन यहाँ का मंदिर। सही समय कोई बता न पाए, यहाँ पे शिव जी पार्वती संग भीषण तपस्या किए हैं, जाए हजारों वर्ष किए हैं तपस्या। हजारों वर्ष किए हैं तपस्या, अपनी तपस्थली दिए बनाए। शिव जी ने की भीषण तपस्या, जिसका वर्णन किया न जाए। तब से शिव जी विश्व मुक्त हुए, देख के पार्वती मुस्काए। पावन धाम यहाँ पे बनाए, देवता सब दर्शन को आए, असुर भी दर्शन करने आए। नीलकंठ पावन धाम कहाँ, तोड़ तपस्या पार्वती संग। यहाँ से शिव कैलाश पे आए, नीलकंठ का दर्शन करके असुर सुर दोनों हर्षाए। यहाँ पे जो भी दर्शन करता, मनोकामना पूर्ण हो जाए। कि ये कैलाश रिकॉर्ड कथा को इसमें